क्वाड्रेटिक इक्वेशंस हम लोग देखेंगे। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन देखने से पहले अपन कुछ कंसेप्ट देखते हैं थ्योरी ऑफ इक्वेशंस में, ठीक है। सो आई टेक अ पॉलिनोमियल ऑफ डिग्री n, ठीक है। सो लेट a n x to the power n plus a n minus 1 x to the power n minus 1 plus a n minus 2 x to the power n minus 2 plus and so on a 2x square plus a1 x plus a naught that is equal to 0. This is a nth degree polynomial, nth degree polynomial, nth degree polynomial, right? तो इसे nth डिग्री पॉलिनोमियल हम लोग तब बोल पाएंगे जिस केस में आपका nth डिग्री टर्म का कोएफिशिएंट कैसा हो बच्चों, नॉन जीरो, राइट। जो x टू दी पावर n है ना, उसका कोएफिशिएंट कैसा होना चाहिए, नॉन जीरो। तो ये पॉलिनोमियल कैसा है, nth डिग्री पॉलिनोमियल। हम इसके सॉल्यूशंस को डिस्कस करना चाह रहे हैं। अरे भाई रजाक, ज्यादा चूचा मत करना, हाँ मैं रिकॉर्डिंग भी चल रही है यहाँ पे। nth डिग्री पॉलिनोमियल, राइट। अब हम इसके सॉल्यूशंस को बच्चों डिस्कस करना चाह रहे हैं। तो हमने बोला फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अलजेब्रा पढ़ी थी सबने। वो क्या कहती थी कि हर एक nth डिग्री इक्वेशन के पास एग्जैक्टली n सॉल्यूशंस या रूट्स होते हैं। तो ये जो इक्वेशन हमारे पास दी गई है, इसका ऑर्डर या इसकी डिग्री या इसका पावर, मैक्सिमम पावर कितना है, n है। तो इसका मतलब इसके पास n सॉल्यूशंस होंगे, या n रूट्स होंगे, या n जीरोस होंगे, जो भी आप बोलना चाहो, राइट। तो मैंने कहा कि दिस इक्वेशन हैज n रूट्स और जीरोस और सॉल्यूशंस। कोई भी वर्ड हम क्वेश्चन में यूज कर सकते हैं, राइट। n रूट्स और जीरोस और सॉल्यूशंस से ये जो सॉल्यूशंस है, दे आर लैम्डा 1, लैम्डा 2, लैम्डा 3 एंड सो ऑन लैम्डा, राइट। ये सॉल्यूशन अपने पास है। तो अगर इनकी बात करें तो इनके लिए कुछ रेस्ट्रिक्शंस या कुछ कंडीशंस मैं तुम्हें दिखाता हूं। दे आर सम ऑफ द रूट्स, कि अगर इन सारे रूट्स का सम कर दिया जाए, सम ऑफ द रूट्स, दिस इज इक्वल टू लैम्डा 1 प्लस लैम्डा 2 प्लस एंड सो ऑन लैम्डा n। आपको सबको पता है सिग्मा नोटेशन, हमने फंडामेंटल्स में पढ़े थे। तो इसे लैम्डा सिग्मा आई बोल सकते हैं। तो लैम्डा सिग्मा आई इज इक्वल टू, जो बच्चों सेकंड टर्म है अपने पास में उसका कोएफिशिएंट, और जो फर्स्ट टर्म है उसका कोएफिशिएंट, इनका रेशियो अपन लेंगे। मतलब क्या करेंगे, नेगेटिव साइन के साथ में an माइनस 1 अपॉन an, राइट। दूसरी बात आती है, ये तो हमारा पहला रिजल्ट हो गया। सेकंड रिजल्ट आता है सम ऑफ द रूट्स टेकिंग 2 एट ए टाइम, टेकिंग 2 एट ए टाइम, एट ए टाइम, ठीक है। तो उसको बेटा ऐसे लिख लिया, जैसे दो दो के कॉम्बिनेशन, लैम्डा 1 लैम्डा 2 लैम्डा 2 लैम्डा 3 एंड सो ऑन, ऐसे लैम्डा n माइनस 1 लैम्डा n, दो दो के कॉम्बिनेशन, ठीक है। सम ऑफ द रूट्स टेकिंग 2 एट ए टाइम। तो इस केस की बात करते हैं, तो इस केस में कितने सॉल्यूशंस अपने पास होंगे, मतलब सॉरी इसका सम का वैल्यू क्या आएगा। तो आप इसे फिर से नोटेशन से डिफाइन कर दो, कैसे लिख लिया, सिग्मा लैम्डा 1 लैम्डा 2, मतलब दो दो का प्रोडक्ट। इसे भी लैम्डा आई ना लिख के लैम्डा 1 ही लिख लो, मतलब एक एक के कॉम्बिनेशन का सम, ठीक है। यहाँ पे दो दो के कॉम्बिनेशन का सम। तो ये वैल्यू कितनी बेटा मुझे मिलेगी, ये ऑल्टरनेट साइन जाएगा, जैसे ऊपर माइनस था ना, इसमें हम प्लस कर देंगे। डिनोमिनेटर वाली वैल्यू तो लीडिंग कोएफिशिएंट ही आएगा an, ठीक है। लेकिन न्यूमरेटर वाली वैल्यू अब एक टर्म आगे शिफ्ट कर दो, ये कितना आ गया, an माइनस 2, राइट। ऐसे बच्चों हम आगे चलते चले जाते हैं। तो फिर एक नेक्स्ट और बात बोल दी, क्या, सम ऑफ द रूट्स टेकिंग 3 एट ए टाइम, सम ऑफ द रूट्स टेकिंग 3 एट ए टाइम। तो बच्चों इसको लिख लिया सिग्मा लैम्डा 1 लैम्डा 2 लैम्डा 3, मतलब तीन तीन के जितने कॉम्बिनेशंस बन सकते हैं उन सबका सम, राइट। तो ये सम जो मेरे पास आएगा, दिस सम इज इक्वल टू ऑल्टरनेट साइन, माइनस देन प्लस, फिर अब माइनस, अब यहाँ पे क्या जाएगा, an माइनस 3 अपॉन an। एंड इस कंटिन्यूएशन में जब हम चलते हैं तो लास्ट पॉसिबिलिटी आती है प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स।
ठीक है, तो प्रोडक्ट ऑफ रूट्स को हम प्रोडक्ट को किससे डिनोट करते थे, है ना, ऐसे डिनोट करते थे, तो प्रोडक्ट लैम्डा वन, इस बात का मतलब लैम्डा वन इंटू लैम्डा टू इंटू लैम्डा थ्री एंड सो ऑन इंटू लैम्डा, so that value is equal to, this is minus 1 to the power, देखो बच्चों नेगेटिव साइन चलता चला जा रहा है, जैसे यहाँ पे पहले माइनस था, अगले में कितना आ गया, प्लस आ गया, फिर नेक्स्ट में क्या आ गया, माइनस आ गया, एंड सो चलता चला गया, तो यहाँ क्या लिखेंगे, माइनस वन टू द पावर n, राइट, दिस इज a नॉट दैट डिवाइडेड बाई a, सो इस वे में प्रिफर करते हैं सम ऑफ द रूट्स, प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स, इन सब चीजों। क्या कुछ बातें सबको समझ में आ रही है बच्चों, बताते रहो, हाँ या ना, हाँ, प्रोडक्ट। यस सर। अगर इक्वेशन क्यूबिक है देन ऑब्वियसली उसके पास कितने, तीन सॉल्यूशंस होंगे, कितने सॉल्यूशंस होंगे बच्चों, तीन सॉल्यूशंस होंगे, तो मैंने बोला लेट अल्फा बीटा गामा दे आर रूट्स, हर बार तीन सॉल्यूशन होंगे, सम ऑफ देम में बी रिपीटेड, सम ऑफ देम में बी इमेजिनरी, कुछ रियल भी हो सकता है, यस, एट मोस्ट मतलब बेटा ऐसा हो सकता है कि अल्फा भी टू आ जाए, बीटा भी टू हो जाए और गामा भी टू हो जाए, तो है तो तीन, बट तो तीनों क्या करके रिपीट कर सेम हो गए, हमने पढ़ा था ना इक्वल रूट्स होते हैं डिस्क्रिमिनेंट जीरो होने पे, तो सब चमत्कार हो सकता है, राइट, so I say let alpha beta gamma are roots of a cubic equation which is in the form of ax cube plus bx square plus cx plus d that is equal to 0, इस इक्वेशन के तीन रूट्स हमने ले लिए अल्फा बीटा गामा, then obviously by the previous concept sum of the roots alpha plus beta plus gamma, this value is equal to minus b upon a, right, sum of the roots taking two at a time, alpha beta, beta gamma, gamma alpha, this value is equal to c upon a, and the last alpha into beta into gamma, product of the roots, this is minus 3 upon, right, so that is a concept for the cubic equation, और क्वाड्रेटिक के लिए तो आप पुराने पापी हो, जानते हो सारी चीजें, है ना, तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन, these are the examples of this first one जो हमने शुरुआत में किया, तो अब हम फोर्थ डिग्री की इक्वेशन हो, फिफ्थ डिग्री की इक्वेशन हो, तो उनके रूट्स के बीच में भी एक रिलेशन निकाल सकते हैं, और वो इसी बेसिस पे निकाल सकते हैं, वी गेट 5 इक्वेशंस, अगर 5 डिग्री की इक्वेशन होगी तो, और 5 इक्वेशंस होंगी तो 5 इक्वेशन के लिए 5 वेरिएबल से सॉल्यूशंस निकाले जा सकते हैं, है ना, सो क्वाड्रेटिक इक्वेशन, तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन को हम पहले फंडामेंटली और समझते हैं, we have that kind of equation, this is fx is equal to ax square, और ये मैंने ज्यादा डिस्कस भी किया था इन टॉपिक फंक्शन, ठीक है, अगर आपने फंक्शंस के वीडियोस देखे यूट्यूब पे तो आपको वहां पे दिख रहा होगा, क्वाड्रेटिक पे बहुत ध्यान दिया हुआ है, और मेरा शायद थर्ड लेक्चर पूरा का पूरा क्वाड्रेटिक के ऊपर ही बेस्ड है ना, अब फंक्शंस बेसिक्स की बात मैं कर रहा हूँ, राइट, और क्लास में भी मैंने बहुत, मतलब वो आपकी क्लासेस है तो क्लासेस में काफी कुछ हो चुका है उस पर भी, तो अब मैं फिर से थोड़ा सा रिकॉल कर रहा हूँ, आई थिंक तुम्हें कुछ याद आएगा, सो आई टेक दैट ए एज ए कॉमन फ्रॉम दिस फर्स्ट एंड सेकंड टर्म, ठीक है, तो हम कंप्लीटिंग स्क्वायर टेक्निक यूज कर रहे हैं, सो दैट इज ए टाइम्स एक्स स्क्वायर प्लस 2 इंटू बी अपॉन 2a, दिस इंटू एक्स प्लस b upon 2a, its whole square, and this minus b upon 2a, its whole square, this plus c, right, that kind of form we have, and this implies this is fx is equal to, this is a times, it can be written as, बच्चों थोड़ा सा गौर से देखना, जो इसमें पहली वाली तीन टर्म्स है वो तो परफेक्ट स्क्वायर बना दे रही है यहां से लेके यहां तक की, ठीक है, और उसके बाद जो रिमेनिंग टर्म है उन्हें अलग से लिख लेते हैं, तो जो फर्स्ट थ्री टर्म्स परफेक्ट स्क्वायर बना रही है वो क्या बना दे रही है, उसको मैं डायरेक्टली लिख रहा हूँ सिंप्लीफाई करता हुआ, दैट इज x प्लस बी अपॉन 2a का होल स्क्वायर, एंड दूसरी टर्म बच गई मेरे पास प्लस दिस, सॉरी माइनस, दिस इज a टाइम्स b square upon 4a square, and this plus c, that a and this a they are eliminated, and you may take LCM by taking negative sign as a common, we get discriminant of this expression, ठीक है, तो वो ऐसे बन गया, देखो a times x plus b upon 2a,
मैंने जो जो बहुत जल्दी में बोला वो चीज समझना। माइनस साइन कॉमन लिया, एलसीएम भी ले लिया, तो बी स्क्वायर माइनस 4ac एंड दैट डिवाइडेड बाई 4a, राइट। तो ये जो न्यूमरेटर वाली टर्म है अपने पास, ये किसे रिप्रेजेंट कर रही है? दिस रिप्रेजेंट डिस्क्रिमिनेंट ऑफ दैट एक्सप्रेशन। तो ये वाली टर्म डिस्क्रिमिनेंट बन गया, राइट। अब इस डिस्क्रिमिनेंट के ऊपर क्या क्या कलाकारी हो रही है? तो आपके पास जो एक्सप्रेशन बन गया है वो एक्सप्रेशन कुछ ऐसा बन गया है। दिस इंप्लाइज दैट fx एक्सप्रेशन कैन बी रिटन एज a टाइम्स x प्लस b अपॉन 2a its whole square, this minus b upon 4, and its geometrical nature is depends on the value of a and d, right? a and d. अब d जो है बच्चों डिस्क्रिमिनेंट है, उसके ही नेचर पे सारी बातें डिपेंड करती है। इन दोनों के थ्रू मतलब जो ये अपने पास पिक्चर बन रही है ना बच्चों, बड़ी इंटरेस्टिंग सी फॉर्म बनी। ये फॉर्म जो बनी है, दिस इज परफेक्ट स्क्वायर फॉर्म ऑफ दैट क्वाड्रेटिक इक्वेशन, और जिसका नेचर होता है कैसा? नेचर होता है पैराबोलिक। कैसा होता है बच्चों? पैराबोलिक। तो इसका ग्राफ पैराबोलिक होगा। पैराबोलिक नेचर के साथ साथ अपन क्या समझ पा रहे हैं कि इसका जो वर्टेक्स आता है, जो पैराबोला बनेगा, उसका जो वर्टेक्स आता है वो वर्टेक्स आता है एट द पॉइंट माइनस बी अपॉन 2a कॉमा माइनस b अपॉन 4, राइट। मतलब बच्चों अपने पास कुछ ऐसी फिगर्स बनती है। दो अलग अलग केसेस मैंने डेवलप कर दिए। एक तो ले लिया इफ दैट लीडिंग कोएफिशिएंट a इज पॉजिटिव, और दूसरी कंडीशन ले ली इफ दैट लीडिंग कोएफिशिएंट दैट a इज नेगेटिव। ये जो वर्टेक्स है मैंने सपोज इसे कैपिटल V से डिनोट कर दिया, राइट। सो अगर आपके पास a पॉजिटिव होगा, a का मतलब बेटा ये लीडिंग कोएफिशिएंट, इसकी बात चल रही है। अगर a पॉजिटिव होगा तो उस केस में जो आपका पैराबोला बनेगा दैट इज अपवर्ड पैराबोला। कैसा बनेगा? अपवर्ड पैराबोला। और जब आपका a नेगेटिव होगा तो उस केस में जो आपका पैराबोला बनेगा दैट इज डाउनवर्ड पैराबोला, राइट। तो ये डाउनवर्ड पैराबोला। अब जो अपवर्ड पैराबोला अपने पास बनता है, गौर से उसकी फिगर्स को देखते हैं क्या क्या शेप्स बन सकती है। तो ये अगर मेरे पास एक्स एक्सिस है तो एवरीथिंग इज डिपेंड्स ऑन द वर्टेक्स की वर्टेक्स कहां पे लाई कर रही है। एक्स एक्सिस से नीचे लाई कर रही है, एक्स एक्सिस से ऊपर लाई कर रही है, या एक्स एक्सिस पे लाई कर रही है, राइट। तो वो वर्टेक्स आपके पास एक्स एक्सिस से ऊपर लाई करेगी। कब लाई करेगी? ठीक है ना। एक सिचुएशन ये हुई जो वर्टेक्स एक्स एक्सिस से ऊपर लाई कर रही है। ये बच्चों तब लाई करेगी जब आपका डिस्क्रिमिनेंट कैसा होगा? नेगेटिव होगा, राइट। अगली सिचुएशन आ गई, एक और फिगर में बना रहा हूं कि आपकी वर्टेक्स एक्स एक्सिस पे लाई करेगी, राइट। इस टाइप से ये तब लाई करेगी जब आपका डिस्क्रिमिनेंट 0 होगा। और आपकी वर्टेक्स एक्स एक्सिस से नीचे लाई करेगी। ये फिगर मेरे पास बन गया। ये तब बनेगा बच्चों जब आपका डिस्क्रिमिनेंट कैसा हो? ग्रेटर देन बाई 0 हो। आ रही है बात समझ में? तो इस केस में मुझे दो रियल रूट्स मिलेंगे, एक अल्फा और दूसरा बीटा। और जब आपका वर्टेक्स एक्स एक्सिस पे लाई करेगा देन आपके पास सिर्फ एक रियल रूट होगा, मतलब दोनों रूट्स रिपीट करके मर्ज करके कहां पे पहुंच गए? अल्फा पे पहुंच गए, राइट। तो ये तीन सिचुएशन बनती है अपवर्ड पैराबोला के लिए, राइट। और सिमिलरली डाउनवर्ड पैराबोला की बात करते तो भी मेरे पास ये तीन सिचुएशंस बन गई बच्चों। तो ये मैंने एक्स एक्सिस बता दिया आपको। यहाँ पे अगर वर्टेक्स एक्स एक्सिस से नीचे लाई करता है, डाउनवर्ड पैराबोला है, तो ग्राफ ऐसा बनेगा। ये वर्टेक्स आ गया। तो ये तब हो सकता है जिस केस में आपका डिस्क्रिमिनेंट नेगेटिव हो, ठीक है। और दूसरी बात, अगर आपका डिस्क्रिमिनेंट 0 आ जाता है बच्चों तो आपके पास ऐसा कुछ पिक्चर बनने वाला है। तो ये टच कर रहा है सिर्फ एक्स एक्सिस को, ठीक है। तो ये कब होगा? जिस केस में आपके पास डिस्क्रिमिनेंट 0 हो जाएगा। और लास्ट पॉसिबिलिटी अपने पास क्या आ गई कि अगर आपका ग्राफ एक्स एक्सिस को इंटरसेक्ट कर रहा है, वो कब करेगा? जब आपका वर्टेक्स एक्स एक्सिस से ऊपर लाई करेगा। और ये तभी हो सकता है जब आपका डिस्क्रिमिनेंट कैसा हो? पॉजिटिव। तो इस केस में दो रियल रूट मिलेंगे जब डिस्क्रिमिनेंट पॉजिटिव होगा, क्योंकि दो पॉइंट्स को एक्स एक्सिस को इंटरसेक्ट कर रहा है। और इस केस में एक ही रियल रूट मिलेगा जब वो टच कर रहा है एक्स एक्सिस को, मतलब डिस्क्रिमिनेंट कितना हो रहा है? 0।
मैं ये सब बातें इसलिए बोल रहा हूँ एक्स एक्सिस के ऊपर किसी कर्व के पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन को। तो तुम लोगों को मैंने फंक्शंस में ये बात बताई थी, तुम पापी हो तो एक पाप यहाँ पे लिख लो, है ना। ये क्या है, ये कहता है बेटा कि द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ कर्व and x-axis. The point of intersection of curve and x-axis, they are क्या होते हैं बच्चों, roots of curve. जहां पे कर्व जीरो हो रहा है वही तो रूट्स होते हैं, जहां पे फंक्शन जीरो हो रहा है वही तो रूट्स होते हैं, या जहां पे एक्सप्रेशन जीरो हो रहा है वही रूट्स होते हैं। तो इस बात का मतलब क्या हुआ, द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ कर्व एंड एक्स एक्सिस, दे आर रूट्स ऑफ, राइट। सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट पाप, याद रहना चाहिए, राइट बच्चों। ओके, सो लेट्स बिगिन, आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा और क्या क्या चीजें हो सकती है, तो हमने रूट्स का नेचर देखने के लिए फिर से एक काम किया। क्वाड्रेटिक इक्वेशन में बोला कि इस जो सॉल्यूशन हमने निकाला था वो था ए एक्स स्क्वायर दिस प्लस बी एक्स प्लस सी, दिस कैन बी रिटन एज इन द फॉर्म ऑफ a टाइम्स x प्लस b अपॉन 2a इट्स होल स्क्वायर माइनस b अपॉन 4। मतलब बेटा हमारी स्टोरी चल रही है अभी, हाँ ध्यान रखते चले जाओ, ठीक है। तो स्टोरी में जो जो बातें आ रही है मैं सब कवर करता चले जा रहा हूँ, और मजा तभी आता है जब एक स्टोरी से चलती रहे टॉपिक, है ना। तो ये एक्सप्रेशन मेरे पास है, क्या है, ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी, इसको अपन ऐसे लिख पा रहे थे। तो हमें रूट्स निकाल रहे हैं, तो ऑब्वियसली मुझे इस एक्सप्रेशन को क्या करना पड़ेगा, जीरो करना पड़ेगा, है ना बच्चे। तो मैंने अगर इस एक्सप्रेशन को इक्वल टू जीरो कर दिया तो मुझे यहां से मिल गया a टाइम्स x प्लस बी अपॉन 2a इट्स होल स्क्वायर, दिस इज इक्वल टू d अपॉन 4a, ठीक है। एंड दिस इंप्लाइज दैट x प्लस b अपॉन 2a दिस इज इक्वल टू d upon 4a square. Now we are taking square root in both sides. यहाँ square था. So this implies we get that x plus b upon 2a. This is equal to plus minus root d upon 2a. Right? And when you simplify further, तो ये मिल जाएगा minus b plus minus root d and that divided by 2a. Right? This kind of condition. एंड दैट इज क्वाड्रेटिक फॉर्मूला जो आपने पढ़ा था, है ना। अब हम लोग कॉम्प्लेक्स नंबर भी पढ़ चुके हैं, ट्रिगो भी पढ़ चुके हैं, है ना। तो तुम मेरी भावनाओं को समझ रहे होंगे। मैं अब कॉम्प्लेक्स नंबर्स को भी यूज करूंगा, ट्रिगो भी यूज करूंगा कुछ समय बाद, ठीक है। चिंता मत करो, आज ही सारे पाप तुम्हारे ऊपर नहीं छोड़ूंगा, कुछ थोड़े नेक्स्ट क्लास के लिए बचाऊंगा, बट ठीक है, आज हम फंडामेंटल सारे के सारे सीख लेंगे, राइट। So that x is equal to minus b plus minus root d upon 2a. This is our quadratic formula, right? तो जो ये बच्चों अपने पास क्वाड्रेटिक फॉर्मूला आया, इसमें वी हैव सम सर्टेन कंडीशन जो हम डिस्कशन ग्राफिकली ऊपर भी कर रहे थे, तो मैं तीनों ग्राफ्स को भी साथ में ही रख रहा हूं, राइट। तो मैंने इस क्वाड्रेटिक फॉर्मूले में बोला कि अगर हमारा डिस्क्रिमिनेंट डी नेगेटिव हो जाए, वो तुम्हें सबको दिखता भी होगा बेटा, अगर ये डी नेगेटिव हो जाए देन ऑब्वियसली डी नेगेटिव होने पे स्क्वायर रूट ऑफ डी तो एग्जिस्ट करेगा नहीं, तो स्क्वायर रूट ऑफ डी कितना हो जाएगा। अगर मैंने बोला बच्चों कि आपका स्क्वायर रूट सॉरी डी जो है नेगेटिव होने के साथ में डी का वैल्यू कितना आ रहा है, माइनस ऑफ डी वन आ रहा है, जहां पे जो डी वन है वो डी वन कैसा है, पॉजिटिव क्वांटिटी है, राइट। तो पॉजिटिव का कुछ नेगेटिव मल्टीपल ही होगा ना, तभी तो नेगेटिव है। तो इस बात, तो बेटा बिल्कुल, तो रूट डी वन कितना हो जाएगा, रूट डी कितना हो जाएगा, दिस इज आयोटा रूट डी वन हो जाएगा। तो ये इमेजिनरी सॉल्यूशंस मुझे मिल गए, तो इमेजिनरी रूट्स मिल रहे हैं, मतलब रियल रूट्स नहीं मिल रहे, तो इसका मतलब ग्राफ कभी एक्स एक्सिस को इंटरसेक्ट नहीं करेगा। यही पिक्चर बनी थी ना यहाँ पे और यहाँ पे, राइट। तो इस केस में क्या हुआ बेटा, इमेजिनरी रूट्स। आई थिंक सबको बात समझ में आ रही है। अंशुमन बताते रहो बेटा, समझ में आ रहा है। यस सर। वेरी गुड। अब अगली बात आती है कि भाई अगर मेरा डिस्क्रिमिनेंट जीरो हो जाए, अगर यहाँ पे डी जीरो हो जाए,
तो डी अगर 0 हो जाता तो क्या सिचुएशन बनेगी, डी इक्वल टू 0। तो डी इक्वल टू 0 बोलने पे एक्स का वैल्यू आ जाएगा माइनस बी अपॉन टू ए। सिर्फ एक ही रियल रूट मिल रहा है ना, एक रियल रूट मिल रहा है, मतलब वर्टेक्स टच कर रही है एक्स एक्सिस को। तो ये कौन सा है जिसमें रिपीटेड रूट्स मिलते हैं, क्या मिलते हैं बच्चों, रिपीटेड रूट्स मिलते हैं। आई थिंक बात सबको समझ में आ रही है ना। और लास्ट सिचुएशन मेरे पास बन गई जिस केस में मैंने बोला डिस्क्रिमिनेंट हमारा क्या हो जाए, पॉजिटिव हो जाए, डिस्क्रिमिनेंट डी इज पॉजिटिव। अगर डिस्क्रिमिनेंट डी पॉजिटिव हो गया तो उस केस में दैट कर्व इंटरसेक्ट दिस एक्स एक्सिस एट 2 points. That means we have two real roots. So this implies we have two real roots. ठीक है, एक कौन कौन सा मिल गया, जैसे एक मिला x इक्वल टू माइनस बी प्लस रूट डी दिस डिवाइडेड बाई टू ए प्लस साइन के साथ में, और दूसरा क्या मिल गया माइनस बी माइनस रूट डी दिस डिवाइडेड बाई टू ए विद नेगेटिव। So I take that root as alpha suppose and that root as beta suppose. तो ये पिक्चर आपके पास मिल गई। तो यहां पे बेटा क्या हुआ, दो रिपीटेड रूट्स, सॉरी डिस्टिंक्ट रियल रूट्स। डिस्टिंक्ट मतलब डिफरेंस, डिफरेंट, डिस्टिंक्ट रियल रूट्स, राइट। तो ये कंसेप्ट चलता चला आ रहा है, ठीक है। सेम सिचुएशन बच्चों यहां पे भी आ रही है। इस केस में भी दो डिस्टिंक्ट रियल रूट्स मुझे मिले और यहाँ पे रिपीटेड रूट मिले, तो वो मैंने दोनों में ही बता दिया आपको, है ना। आई थिंक सबको समझ में आया होगा। अब इस वाले कंसेप्ट को लेते हुए चल रहे हैं, व्हेन वी हैव टू रियल रूट्स अल्फा एंड बीटा, तो फॉर क्वाड्रेटिक इक्वेशन वी कैन से फॉर क्वाड्रेटिक इक्वेशन if alpha and beta they are two real roots of ax square plus bx plus c, this is equal to 0. Now you can see easily sum of the roots. This is equal to alpha plus beta and that value is equal to minus b upon a, and product of the roots C upon alpha beta. This is equal to alpha into beta and that value is equal to c upon a. आप देख सकते हो बच्चों इस इन दोनों सॉल्यूशंस को, और इन दोनों का सम और प्रोडक्ट करके देख लो तो दिख भी रहा होगा। अगर मैं अल्फा प्लस बीटा यहाँ पे निकाल रहा हूं तो ये माइनस बी अपॉन टू ए प्लस रूट डी अपॉन टू ए, पहला तो ये मिल रहा है कॉम्बिनेशन, और दूसरे से क्या मिल रहा है बीटा से माइनस बी अपॉन टू ए और माइनस रूट डी अपॉन टू ए, है ना। ये दोनों टर्म्स कैंसिल आउट हो गई और दोनों का सम कर दिया तो माइनस बी अपॉन ए हो गया, राइट, है ना। और दूसरी बात कि अगर हम अल्फा इंटू बीटा प्रोडक्ट भी कर लेते हैं तो ये देखो कितना आ गया माइनस बी अपॉन टू ए प्लस रूट डी अपॉन टू ए इंटू माइनस बी अपॉन टू ए माइनस रूट डी अपॉन टू ए। दोनों का देखा तो a प्लस बी और a माइनस बी वाली फॉर्म है, तो a स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर वाली फॉर्म बन गई, राइट। और मुझे कितना मिल गया b स्क्वायर अपॉन फोर ए दिस माइनस d अपॉन फोर ए square, right? And when you take LCM, we get that is 4a square in denominator, ऊपर कितना मिल गया b square, और यहाँ से d का वैल्यू कितना था, discriminant is b square minus 4ac, तो ये आ गया b square minus 4ac, so that b square and b square eliminated and we get that value, this is 4ac upon 4a square। तो देखो सब कट पिट के क्या आ गया अपने पास c upon a, तो वही दो कंसेप्ट अपने लिखे थे, राइट। तो ये हमने पूरा क्वाड्रेटिक इक्वेशंस देखा कंप्लीटली। आई थिंक सबको प्रॉपर विजिबल हुआ होगा कि क्या है ना बच्चों, ठीक है। हाँ सिद्धार्थ बताओ, समझ में आया, समझ में आया बेटा, गुड मॉर्निंग, समझ में आया। अंशुमन बताना बेटा, समझ में आ रहा है इधर तक, यस सर, वेरी गुड। अब बढ़ते हैं आगे
इन रूट्स की लोकेशन पे, लेकिन उससे पहले मैं तुम्हें एक दो प्रॉब्लम्स करवाता हूँ, ठीक है? अब सब लोग अपने पेन पेपर उठा लो, कोशिश करते हैं। अरे बच्चों देखो, इतना काम नहीं सोचना है, बहुत कम कैलकुलेशन। देखो आपसे बोला है कि अल्फा रूट है इस इक्वेशन का, अगर अल्फा इस इक्वेशन का रूट है तो अल्फा इसे सेटिस्फाई करेगा, करेगा ना यार? हाँ या ना? सुनो सुनो मेरी बात को सुनो, मैं तुम्हें और इजीएस्ट मेथड बता रहा हूँ बेटा। तो पहले वाले पार्ट को सॉल्व करने से पहले सबसे पहले हमने बोला एज अल्फा इज रूट ऑफ, तो पहले वाले का माइनस बी, अरे इक्वेशन निकालनी है, माइनस बी अपॉन सी, इन सम ऑफ द रूट्स निकाल लिया, तो प्रोडक्ट भी निकाल दें। देखो अब इधर देखो, if as alpha is root of equation ax square plus bx plus c equal to 0, so it satisfies that equation, that is a alpha square plus b alpha plus c, this is equal to 0, right? अब बेटा ये इक्वेशन है। अब मैंने पहले वाले पार्ट को सॉल्व करने के लिए ले लिया लेट y is equal to 1 upon alpha, ठीक है? क्योंकि मुझे ये देखना है कि y मतलब 1 upon alpha किस इक्वेशन का सॉल्यूशन होगा। तो हमने क्या ले लिया, y is equal to 1 upon alpha, तो दिस इंप्लाइज अल्फा इज इक्वल टू 1 अपॉन y, बस y की फॉर्म में आप इक्वेशन लिख लो। तो अल्फा अगर 1 अपॉन y और अल्फा इसका सॉल्यूशन था तो अल्फा इसे सेटिस्फाई करेगा, तो इसका मतलब 1 अपॉन y भी इसे सेटिस्फाई करेगा। तो कितना आ गया, a अपॉन y स्क्वायर प्लस b अपॉन y प्लस c, this is equal to 0, and that equation by taking LCM it can be written as a plus by plus cy square, that is equal to 0. So we have that quadratic equation बच्चों, समझ में आ रही है बात? So we get, this implies that cy square plus by plus a, that is equal to 0. तो ये इक्वेशन होगी जिसके ये सॉल्यूशन होंगे। ऐसे करना है। यू मे राइट दैट y एज x, कोई फर्क नहीं पड़ता, वो तो वेरिएबल्स। आई बात समझे बच्चे? अब दूसरी कहानी बी, बी पार्ट तो और गिरा हुआ, क्या ले लिया, माइनस एल्फा इज इक्वल टू वाई ले लिया, दिस इंप्लाइज एल्फा इज इक्वल टू माइनस वाई आ गया। अल्फा इज इक्वल टू माइनस वाई आ गया, वो भी इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा। दिस इंप्लाइज a टाइम्स माइनस वाई स्क्वायर प्लस b टाइम्स माइनस वाई प्लस c, दिस इज इक्वल टू 0, right? And this implies that a y square minus by plus c, that is equal to 0. So that is the equation जिसका ये माइनस अल्फा और माइनस बीटा सॉल्यूशन होगा। किसी एक को ले लिया करो, पैटर्न ही तो चेंज है, बस अल्फा की जगह बीटा कर दिया, है ना? तो वेरिएबल है तो हमने उसे y मान लिया, राइट? अब बच्चों चलते सी वाले पार्ट पे। सी वाले पार्ट पे तो मैंने बोला लाइक 1 minus alpha upon 1 plus alpha, this is equal to y. So this implies that 1 minus alpha, this is equal to y plus alpha y. ठीक है, मतलब अल्फा को y की फॉर्म में लिख दो आप। तो क्या काम किया, ये लिख लिया 1 minus y is equal to alpha plus alpha y. So this implies that alpha is equal to 1 minus y upon 1 plus y, right? So that alpha again satisfying this equation. So you may use that pattern again. कितना हो जाएगा, ये बन जाएगा a times 1 minus y upon 1 plus y का whole square, this plus b times 1 minus y upon 1 plus y का whole square plus c, this is equal to 0. Now you may simplify this. I am not going to solve that. I think हो जाएगा, है ना? By taking LCM, it will become in the form of ये not square यहाँ पे 1 minus y square, this plus b 1 minus y into 1 plus y, and this plus c times 1 plus y का whole square. This is equal to c. नहीं, ये कम कैलकुलेशन, उससे ज्यादा जाएगा ये वाला, खासकर ये वाला। ठीक है, तो बच्चों ये इक्वेशन आ गई। अब इसे सिंप्लीफाई और करना चाहो तो कर सकते हो। यू मे राइट दैट बाय ओपनिंग दिस, ये आ जाएगा a प्लस a y स्क्वायर माइनस 2a y, राइट? प्लस b टाइम्स ये a माइनस b, a प्लस b है तो a स्क्वायर माइनस b स्क्वायर आ गया, तो b माइनस by स्क्वायर आ गया, राइट? और नेक्स्ट लास्ट से कितना आ गया, प्लस c cy स्क्वायर
प्लस 2cy दैट इज इक्वल टू 0। अब हाईएस्ट डिग्री टर्म से नीचे लेके आना शुरू करते हैं। ये आ चुका बेटा a माइनस बी प्लस सी इसका होल स्क्वायर, और बेटा y का कोएफिशिएंट आ गया इधर से -2ay, यहाँ से c, यहाँ से 2c। मतलब बेटा मैं ऐसे लिख लेता हूँ -2a प्लस बस हाँ -2a प्लस 2c दिस इनटू y, है ना। y का कोएफिशिएंट यही आ रहा है, और कांस्टेंट टर्म क्या आ रही है, वो तो आ गई a प्लस बी प्लस सी दिस इज इक्वल टू 0। ये कैलकुलेशन तुम कर सकते हो यार वैसे भी, है ना, बट ठीक है मैंने बोला जो क्वेश्चन में करवा रहा हूँ तो पूरा सॉल्व कर देता हूँ। सो दिस इज योर आंसर, राइट। नहीं नहीं, अब तो बेसिक है सिद्धार्थ, अभी बेटा एंजॉय करेंगे हम थोड़ी देर बाद। तो बच्चों चलते हैं फिर नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन की तरफ। जल्दी पेन पेपर निकालो, ट्राई करो। सेकंड, if alpha and beta are the roots of equation 2x squared this minus 3x minus 6 this is equal to 0, find the equation whose roots are alpha square plus 2 and beta square plus 2। बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, ट्राई करो जल्दी जल्दी। हाँ आपका सेशन बस आप 12:30 में कर लो, 12th में। ठीक है फिर अब मैं छोड़ दूंगा अभी आधे घंटे में, है 12 बजे से शुरू कर दो, इनको ब्रेक मत देना, कंटिन्यू कर दो। मजाक ही है सर हमारी जिंदगी में। और क्या, इफ अल्फा एंड बीटा आर द रूट्स ऑफ दिस इक्वेशन। बच्चों बेटा देखो, तो पता ही है सबको कि सम ऑफ द रूट्स अल्फा प्लस बीटा कितना आ गया, दिस इज 3/2 माइनस बी अपॉन ए, एंड प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स अल्फा इंटू बीटा कितना हमारे पास आ गया बेटा, दिस इज सी अपॉन ए, मतलब -3। तो मैं कल वाली क्लास सबसे लास्ट रख रहा हूँ अपने तुम्हारे साथ में, इंटरचेंज करवाता हूँ क्लास, थोड़ा लंबी लंबी चलेगी। हाँ क्योंकि जरूरी है, वो मैं कल चाह रहा हूँ क्वाड्रेटिक खत्म कर दो ना। हाँ बीच वाली क्लास एक खराब भी हो गई थी। तुम आओ तो सही यार, उसके बाद डिस्कस करेंगे। 9 बजे ब्रेक हाँ कल तो संडे है। कल तो तुम आओ अपना आराम से, मंडे को तो मेरा हाफ डे है। तो बच्चों देखो, अब अगर सम ऑफ द रूट्स और प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स निकाल लिया मैंने, मतलब अल्फा प्लस बीटा 3/2 आ गया, अल्फा इंटू बीटा -3 आ गया, तो यार जो नई इक्वेशन पूछा बेटा, नई इक्वेशन आएगी वो कितनी आएगी, अल्फा स्क्वायर प्लस 2 और बीटा स्क्वायर प्लस 2, इस मतलब जिसके ये रूट्स होंगे। तो तुमने क्या किया, इसके सम ऑफ द रूट्स को देख लिया, बीटा स्क्वायर प्लस 2, तो भाई साहब ये वैल्यू आ गई अल्फा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर दिस प्लस 4। और तुम्हें सबको पता है यार, इससे ना एक चमत्कार कर लो, क्या इन दोनों से, अल्फा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर दिस इज इक्वल टू अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर दिस माइनस 2 अल्फा बीटा। ठीक है, तो अब बिल्कुल ये वैल्यू रख लेते हैं बेटा, तो यहां से आ गया 9/4 अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर माइनस -6 प्लस 6 हो गया। ठीक है, तो ये हो गया 24 प्लस 9 कितना हो जाएगा, हाँ अभी करूंगा 24, अच्छा मतलब चलो यहीं पे लिख लो पहले से, तो ये 9/4 प्लस 6 दिस प्लस 4 दैट इज 10, तो ये 49/4 आ चुका है अपने पास में। और दूसरी बात, ये तो आया बेटा सम ऑफ द रूट्स। ठीक है, अब अगली बात आती है प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स। तो सम को मैं सपोज ऐसे डिनोट कर ले रहा हूँ, प्रोडक्ट को सपोज पी से डिनोट कर ले रहा हूँ। ठीक है, तो प्रोडक्ट कितना आ गया, अल्फा स्क्वायर प्लस 2 इंटू बीटा स्क्वायर प्लस 2,
ठीक है, दिस इज इक्वल टू अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर प्लस अल्फा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर दैट मल्टीप्लाइड बाई 2 एंड दिस प्लस 4, राइट। इन सब की वैल्यूज रख लेते हैं, तो ये आ जाएगा 9 प्लस यहां से आ गया बेटा 2 इंटू 49/4, नहीं ये कितना था अपने पास, अल्फा स्क्वायर प्लस बीटा स्क्वायर दैट इज 9/4, 24 प्लस 9 कितना हो गया बच्चों, 33/4 हो गया इसका वैल्यू, प्लस 4, ये 2 टाइम्स गया, एलसीएम ले लो कितना आ जाएगा 59/2, राइट। तो ये प्रोडक्ट आ गया। तो आपके पास जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन आएगी, सो द क्वाड्रेटिक इक्वेशन जिसके ये सॉल्यूशंस है, दिस इज x स्क्वायर माइनस एस एक्स प्लस पी दैट इज इक्वल टू 0। एस का मतलब सम और पी का मतलब प्रोडक्ट, राइट। तो इसको रख लो यहाँ पे, तो एस एक्स स्क्वायर माइनस 49/4 दिस इंटू एक्स प्लस 59/2 that is equal to 0. Now you may simplify that equation. We get the solution, right? आई बात समझ में सबको? अब अगला एक और कंसेप्ट आता है which is very interesting concept. This is of common roots.